लाला सी ये अपनी चक्की है, ये देखो ये आपका इंजन है, ये इंजन है अपना, ये अपना कज़न है, तो ये भी अपना कज़न है, ये भी अपना कज़न है। माशाल्लाह इतनी अपनी चक्की दे होंगे, इतनी काम शाम करें, तो और मज़ीद तक मैं की रिव्यू स्टार्ट पे दे देना क्या वो है बस देखो ए सी देखो इंजन है, तो ये पुछो अपने सौत्र साहब को जो भी इनका क्या एवरेज है, डीजल वगैरह क्या चोखा डीजल खमदे क्या हिसाब किताब है, मजीद सारा सौत्र साहब फारग थी से वाला इन्हें को असा हाल वाल करे सूँ ते ए रुआ उसे चंगी तरह से लिखो है पासों ईपर वाला ये चंगी तरह चेक करा ईपर वाले ने तो चला दे भला बंद करें ये देखो सी ये सारा सौत्र सी हूँ स्टार्ट कर ये कोई स्टार्ट करे ना फिर ये वीडियो बंदे नहीं पहले से स्टार्ट यस हां कितना गया माशाल्लाह माशाल्लाह।